आज राम राम सारा भाई ने सुबह उठ कर ड्राई फ्रूट और मूंग खाए, फिर दोबारा ग्राउंड में निकल गए, रनिंग की, वार्म अप करके, फिर स्प्रिंट वगैरह लगाए। उसके बाद डिप्स वगैरह लगी, पीटी करी, थोड़ी बहुत स्ट्रेचिंग वगैरह करी। उसके बाद ये मेरा खाना है क्योंकि आज मंगलवार था। प्लेट वगैरह ब्रीद इन, खाई थी, मेरे बच्चे आ गए थे ब्रीद कुछ, एक दो आउट, बॉडी अलाइनमेंट कर दिया। 6, 7 और 8 तारीख ब्रीद को इनका आउट, गेम है बच्चों का। 3 बच्चे हैं, ब्रीद वैसे इन, तो कोच ब्रीद के पास आउट। 40-50 बेटा ब्रीद बच्चे हैं, इन, बट इनका 3 ब्रीद बच्चे आउट। रहते हैं। ये पैर छोटा है, उसके ये बाद बड़ा एक है। उनके गुरुजी थे, उनका पुश कर। भी कुछ अलाइनमेंट हो रहा था बॉडी, उनको ब्रीद अलाइनमेंट इन, ब्रीद किया। आउट। बच्चों कपिंग वगैरह थोड़ा सा स्टिफ हो रही थी ज़्यादा, इनकी मसल्स वगैरह। फिर तो शाम को दोबारा दही पी के हम दोबारा ग्राउंड में निकल गए, एब्स वगैरह की एक्सरसाइज लगाई। आज इतने चले थे, 20 किलोमीटर बाजरा निकलवाया। फिर ये मेरे शाम का खाना। राम राम।